कल बकरा ईद थी, इसलिए ना तो बच्चे जो है ना वो गोश्त खा रहे थे, तो कह रहे मामा आज कुछ अलग जी चीज़ बनाएं। तो मैंने तंदूर की लगी हुई रोटी रात को पड़ी हुई थी, तो सुबह भी बच्चों ने नहीं खाई। तो अभी मैंने उसके ना छोटे छोटे टुकड़े किए, तो फिर उसको थोड़ा सारा पानी लगाया, थोड़े सारे ना मुलायम किए, तो फिर हाथ से मसल के, तो फिर बाद में मैंने चीनी डाली है, चीनी डाल के फिर पत पकाई है, पत पका के तो फिर मैं ये अंदर डाले हैं। तो देखिए आपने देसी घी डाला है, तो बच्चे खा रहे हैं, बहुत मज़े के लग रहे हैं। आप भी तो बच्चे खा रहे हैं साथ साथ, तो टेस्ट कर रहे हैं, तो कह रहे हैं मामा बहुत मज़े की बनी है। तो आप लोग भी देखें, बनाएं, बना के बच्चों को खिलाएं, बहुत मज़े की होती है। इसके ऊपर मलाई भी डाल सकते हैं, इसके ऊपर देसी घी भी डाल सकते हैं। टाइम भी नहीं लगता, थोड़ा सारा टाइम लगता है, तकरीबन कोई 7-8 मिनट लग जाते हैं।